हेलो फ्रेंड्स, आई एम रविंद्र सिंह विथ यू टू टीच यू द फर्स्ट लेसन ऑफ योर बुक अ लेटर टू गॉड रिटन बाय ची एल्फियंस। सो लेट्स स्टार्ट द लेसन बिफोर यू रीड। दे से फेथ कैन मूव माउंटेन्स। हु आर दे? वी डोंट हैव एनी आइडिया बिकॉज जस्ट वी स्टार्टेड द लेसन। सो दे से दे आर सेइंग वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। वॉट दे आर सेइंग दैट फेथ हैज द पावर टू मूव माउंटेन्स। फर्स्ट लाइन सेज somebody is saying that faith is very important thing or that faith has the power to move mountains. Pehli cheez they say, वे कह रहे हैं, वे कौन हमें पता नहीं, लेसन हमने स्टार्ट किया है, लेकिन वो बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहे हैं कि faith can move mountains. Faith has the power to move mountains. Faith में इतनी ताकत है कि पर्वतों को भी हिला सकता है. But what should we put our faith in? But question comes in our mind. Faith has the power to move mountains. We know about this. But in which thing, in what thing we should put our faith in? ये हमें पता चल गया कि जो faith है उसमें इतनी ताकत होती कि वो mountains को भी move कर सकता है. लेकिन हमारा भरोसा किस में होना चाहिए? किस चीज के अंदर हमारा भरोसा होना चाहिए? This question comes in our mind. This is the question the story delicately poses. So we have to think about this question very attentively. Which question? In which thing, in what should we put our faith in? The complete story tells about this question. So very softly about this question, that in which thing, in what thing we should put our faith in. This is the question. Which question? In that what should we put our faith in? The story delicately means softly, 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 poses means shows, shows. So in which thing, in what thing we should put our faith in, we are getting the answer of this question in this story, or this story is telling the answer of this question very softly. वो कह रहे हैं कि पर्वत जो विश्वास है उसे पर्वतों में को हिलाने की भी शक्ति होती है. विश्वास जो है पर्वतों को भी हिला सकता है. वे कौन है हमें पता नहीं. हमने लेसन को जो स्टार्ट किया है, धीरे धीरे इसका आंसर मिलेगा. बट व्हाट शुड वी पुट आर फेथ इन? हमारा भरोसा किस में होना चाहिए इस क्वेश्चन के बारे में, कि हमारा भरोसा किस में होना चाहिए, ये स्टोरी हमें बहुत सॉफ्टली इसका आंसर देती है. मीनिंग मैं आपको बता चुका हूँ. डेलिकेटली मीन्स सॉफ्टली और पॉजेस मीन्स सोज. सो लेट्स स्टार्ट द लेसन बिफोर यू रीड. जो भी बिफोर यू रीड में इसको आपको कंप्लीट करना है कि लेंचो इज अ फार्मर हु राइट्स अ लेटर टू गॉड व्हेन हिज क्रॉप्स आर रियून. ए पर्सन हुज नेम इज लेंचो. इन दिस लेसन ए पर्सन हुज नेम इज लेंचो. द पर्सन इज अ फार्मर एंड वॉट ही डज, ही राइट्स अ लेटर टू गॉड. द पर्सन हुज नेम इज लेंचो, वॉट ही डज, ही राइट्स अ लेटर टू गॉड. When is he writing the letter? He is writing the letter when Lencho's crops, when his crops are ruined. You write the meaning of ruined. Ruined means destroyed. DESTROYED. So in this lesson, a person whose name is Lencho, he is a farmer. So what he does? He writes a letter to God. This is very surprising thing, that a person who is writing letter to God, this is very surprising effect we have. But the person is writing letter to God. Why? When is he writing the letter? When his crops have destroyed. When his crops are destroyed completely. And why is he writing the letter? You can see here. Asking for 100 pesos. Pesos means currency of, unit of currency like rupee. जैसे हमारे यहाँ रुपया होता है, वहाँ pesos होता है. So Lencho is a farmer. In this lesson, a person whose name is Lencho, he is a farmer, and what he does, he writes a letter. Why is he writing letter? Because he wants support, help from God. Or when is he writing letter? He is writing letter when his crops are ruined, when his crops are destroyed. समझने वाली बात क्या है कि इस लेसन में जो व्यक्ति है उसका नाम है लेंचो. वो एक फार्मर है, किसान है. वो भगवान को एक पत्र लिखता है. क्यों लिखता है? इसलिए लिखता है कि उसे भगवान से पैसों के रूप में हेल्प चाहिए. ही नीड्स मनी इन द ही नीड्स हेल्प इन द फॉर्म ऑफ मनी फ्रॉम गॉड. दैट्स व्हाई ही राइट्स लेटर टू गॉड. इसलिए वो भगवान को पत्र लिखता है. लेकिन कब ऐसी जरूरत क्या पड़ गई? व्हाट इज द नीड दैट ही इज राइटिंग लेटर टू गॉड? ऐसी क्या आवश्यकता होगी?
ऐसे क्या उसको जरूरत पड़ गई कि उसको भगवान को लेटर लिखना पड़ रहा है? हिज राइटिंग लेटर बिकॉज हिज क्रॉप्स आर रियून, हिज क्रॉप्स आर डिस्ट्रॉयड, उसकी पूरी की पूरी फसल बर्बाद हो गई है, इसलिए वो भगवान को लेटर लिखता है। डज लेंचोज लेटर रीच गॉड? बिफोर स्टार्टिंग लेसन वी हैव टू क्वेश्चन इन आर माइंड। वॉट क्वेश्चन विच क्वेश्चन वी हैव इन आर माइंड? सपोज ही इज राइटिंग, लेंचो इज राइटिंग लेटर, बट डज लेंचोज लेटर रीच गॉड? सपोज इफ द लेटर रीचेज, देन इज ही गेटिंग मनी फ्रॉम गॉड? टू क्वेश्चन वी हैव इन आर माइंड, विच क्वेश्चन? डज लेंचोज लेटर रीच गॉड? इफ लेंचो इज राइटिंग लेटर, देन इज लेंचोज लेटर रीचिंग टू गॉड? एंड सपोज इट रीचेज, देन इज ही गेटिंग मनी? टू क्वेश्चन वी हैव इन आर माइंड बिफोर स्टार्टिंग द लेसन। कहानी शुरू करने से पहले हमारे मन में दो क्वेश्चन आते हैं जो इस बिफोर यू रीड पार्ट में भी दिए हुए हैं। वो है, क्या लेंचो का लेटर भगवान तक पहुंचता है? डज लेंचोज लेटर रीच गॉड? डज गॉड सेंड हिम द मनी? सपोज के पास लेटर पहुंच भी भगवान के पास पहुंच गया तो क्या भगवान उसको पैसा भेजता है? टू क्वेश्चन वी हैव, और वी शैल गेट द आंसर आफ्टर कंप्लीटिंग द लेसन। इन दोनों क्वेश्चन के आंसर हमें तब मिलेंगे जब हम लेसन कंप्लीट कर लेंगे। थिंक वॉट योर आंसर टू दीज क्वेश्चन वुड बी। ऑल ऑफ दिस इंस्ट्रक्शन इज फॉर स्टूडेंट्स हु आर रीडिंग हियर, दैट थिंक वॉट एवर क्वेश्चन आर आस्ड, विच क्वेश्चन डज लेंचोज लेटर रीच गॉड एंड इज डज गॉड सेंड हिम मनी? क्या लेंचो का लेटर पहुंचता है भगवान तक और क्या भगवान उसे पैसा भेजता है? तो इस क्वेश्चन के आंसर के बारे में सभी स्टूडेंट से कहा गया कि आप इसके आंसर अपने अकॉर्डिंग सोचिए। एंड यू कैन ऑल्सो गेस वैन यू थिंक अबाउट दीज आंसर्स, दीज क्वेश्चन, ऑटोमेटिकली यू विल गेस समथिंग अबाउट दिस स्टोरी, यू विल गेस हाउ दिस स्टोरी विल कंटिन्यू। आप ये गेस कर लेंगे कि ये कहानी कैसे आगे बढ़ेगी। बिफोर यू बिगिन टू रीड वॉट यू वैन यू हैव यू टू डू दिस थिंग, आपको ये चीज़ कब करनी है? वैन बिफोर स्टार्टिंग द लेसन, आपको ये लेसन स्टार्ट करने से पहले दो चीज़ें सोचनी है, दो क्वेश्चन के बारे में, उनके आंसर्स क्या हो सकते हैं, और उसके अकॉर्डिंग आप स्टोरी को गैस भी कर सकते हैं कि वो कैसे आगे बढ़ेगी। तो ये आपका बिफोर यू रीड वाला पार्ट था। इसमें मीनिंग तो डेलिकेटली का सॉफ्टली, पोजेज का सोज, इंपॉर्टेंट मीनिंग्स थे, और पेजोज है यूनिट ऑफ करेंसी है, वो पैसों पैसों के बताने के लिए जमा रुपी होती है। सो इसके बाद एक एक्टिविटी दी गई है कि कैसे पोस्ट ऑफिस में पैसा जमा होता है, मनी ऑर्डर वगैरह, वो आप खुद समझ लीजिएगा। डायरेक्टली आई स्टार्ट द लेसन, सो लेट स्टार्ट द लेसन। यू कैन सी दिस इज यू कैन सम इन पोस्ट ऑफिस, यू सी ये पोस्ट ऑफिस का पूरा बताया हुआ फॉर्मेट, इसमें आपको समझ लीजिएगा। मैं डायरेक्टली लेसन स्टार्ट कर रहा हूँ, सो लेट स्टार्ट द लेसन। द हाउस द ओनली वन इन द एंटायर वैली, दिस इज द फर्स्ट मेन पैराग्राफ ऑफ दिस लेसन। द हाउस द ओनली वन इन द एंटायर वैली, एंटायर मीन्स कंप्लीट, एंटायर मीन्स इन द कंप्लीट वैली देयर वॉज ओनली वन हाउस, इन द कंप्लीट वैली देयर वॉज ओनली वन हाउस। सेट, सेट मीन्स सिचुएटेड, एस यू आई टी यू ए टी ई डी, S U I T U A T E D. In the complete valley, in that complete valley, there was only one house. There was only one house that was situated on the crest. Crest meaning is written here. You can also see top of a hill. So on the top of a hill, in that complete in that complete valley, there was only one house. So you can understand the situation of, you can understand the environment of this story. How does it start? That there was only one house in that complete valley that was situated on the top of a low hill. Crest means top of a hill. तो पूरी घाटी के अंदर एक पहाड़ी के ऊपर, पूरी घाटी के अंदर पहाड़ी, एक पहाड़ी के ऊपर एक छोटी सी पहाड़ी, लो निम्न पहाड़ी थी, उसके ऊपर केवल एक ही मकान था। यू हैव अंडरस्टूड द फर्स्ट, पूरी घाटी में एक लो जो हिल थी उसके ऊपर केवल एक ही मकान स्थित था। फ्रॉम दिस हाइट वन कुड सी द रिवर एंड द फील्ड ऑफ राइप कॉर्न डॉटेड विद, dotted with means spread out, dotted with means spread out, you can write the meaning spread, spread out, dotted with लिखा हुआ है, उसका meaning लिख लीजिए, spread out, spread, spread out, out. So in the complete valley there was only one house was there on the top of a low hill. From the height, from which height we are talking about?
from the height of house. From that height of the house, anybody, one could see. What one could see? Anybody could see the river. From that height of the house, what could one see? One could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers. That always promised a good harvest. From the height of the house. From which height we are talking about? From the height of the house. From that height, one could see river and field. Field of what? A ripe corn. Ripe means to be picked and eaten. Ripe means to be picked. To be picked, picked, picked and eaten. जिसे हम हिंदी में बोलते हैं पके हुए corn. Corn का मीनिंग आपको पहले ही पता होगा, अनाज. So what one could see from that height of the house? That house was situated on the top of hill. From the top of hill, that height, one could see the river and that field of ripe corn. That ripe corn was spread out. That ripe corn was spread full of. Was full of flowers, many flowers. Those flowers were telling us, those flowers were showing, they were forecasting. What they were telling us about? Those flowers were telling us that that year it will be very good harvest. Harvest means collection. You can write the meaning of harvest, collection, collection. Collection of corn. Very good crop that year, it will be very good crop. So you have to understand. उस height से, उस मकान की जो था निर्जन, एक पूरी घाटी के अंदर एक ही मकान था, उसकी height से क्या क्या दिखाई देता था? उसकी height से नदी दिखाई देती थी और पके हुए अनाज का खेत दिखाई देता था, जिस पके हुए अनाज के dotted with, तो चारों तरफ उसके spread out, तो फैले हुए थे flowers. उस अनाज, पके हुए अनाज के चारों तरफ जो फूल फैले हुए थे, वो फूल इस बात के इंडिकेट कर रहे थे, इस चीज़ के बारे में प्रॉमिस कर रहे थे, पक्का बता रहे थे कि इस बार जो फसल होने वाली है वो बहुत अच्छी होने वाली है. इस बार जो कलेक्शन होने वाला फसल का वो बहुत अच्छा होने वाला है. दो फ्लावर्स वर प्रॉमिसिंग दैट ईयर लेंचो वॉज गोइंग टू गेट अ वेरी गुड क्रॉप. लेंचो को बहुत अच्छी फसल मिलने वाली थी. The only thing the earth needed was a downpour or at least a shower. First of all, you write the meaning of downpour. Downpour means heavy rain. H-E-A-V-Y, heavy, space, R-A-I-N, heavy rain. Or shower, shower meaning you already know. Shower means very small droplets of rain. That is shower. So, situation you have understood that Lencho's corn is ready, but one thing was necessary. One need was there that crop corn was ready, ripe corn was there, he could see from there, or those flowers were promising that there will be very good collection of crop that year. वो flowers ये promise कर रहे थे कि इस बार जो होने वाली फसल है वो बहुत अच्छी होने वाली है. The only thing the earth needed, only one thing the earth needed. What was the need of the earth at that time? The need of the earth was, it needed, what it needed? It needed a good rain, a heavy rain, and if it doesn't rain heavily, in such a case, a shower. केवल एक ही चीज़ की अर्थ को आवश्यकता थी, धरती को आवश्यकता थी, क्योंकि फ्लावर्स तो ये बता रहे थे कि इस बार जो फसल होने वाली है वो बहुत अच्छी होने वाली है, लेकिन केवल एक ही चीज़ की अर्थ को आवश्यकता थी, वो थी कि इस हैवी रेन की. आपको पता है कि अच्छी फसल होने के लिए बारिश जो है वो चाहिए, और बारिश नहीं होती है तो कम से कम कुछ बौछारों की आवश्यकता होती है. सो क्रॉप वॉज द राइट कॉर्न कुड बी सीन फ्रॉम दैट हाइट. उस हाइट से अनाज के खेत, पके हुए अनाज के खेत दिखाई देते थे, नदी दिखाई देती थी, और जो अनाज का जो खेत था फूलों से भरा हुआ था, उससे पता चल रहा था इस बार फसल अच्छी होने वाली है. केवल एक ही चीज़ की आवश्यकता थी, या तो थी हैवी रेन कि भारी बारिश हो जाए, या फिर कम से कम कुछ बौछारें तो पड़े. Throughout the downpour का मीनिंग मैं आपको बता चुका हूँ, heavy rain. Throughout the morning, for that complete period of morning, Lencho, who knew his fields intimately, intimately means in a very good way. Write the meaning of intimately, in a very good way. Throughout the morning, for the complete period of morning, throughout the morning,
For the complete period of the morning, the person whose name is Lencho, who the person knew his fields in a very good way, had done nothing. He did nothing. But what he was doing? He just was looking at the sky in the northeast direction. During the complete morning, during the complete time of morning, Lencho, the person who had great knowledge, he knew his fields intimately means in a very good way, very closely. The person who knew his fields very closely for the complete time of morning, what he was doing? He did nothing. He was looking at the sky in the northeast direction. Why he was looking in the northeast direction? Because he hopes for rain. That's why he was looking at the sky in northeast direction. Throughout the मॉर्निंग फॉर द कम्प्लीट पीरियड ऑफ मॉर्निंग पूरे सुबह के समय के दौरान लेंचो जो अपने खेतों को बहुत अच्छी तरीके से बहुत इंटीमेटली जानता था बहुत सही ढंग से जानता था हैड डन नथिंग ही डिड नथिंग उसने कुछ भी नहीं किया तो क्या किया उसने केवल वो आकाश की तरफ देखता रहा नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में क्यों देखता रहा इसलिए देखता रहा क्योंकि उसे वह सोच रहा था कि बारिश हो जाए बादल आ जाए वेट कर रहा था ही सेड नाउ वी आर रियली गोइंग टू गेट सम वाटर वुमन ही सेड हु सेड लेंचो सेड टू सम वुमन व्हाट ही वाज सेइंग टू वुमन ही वाज सेइंग टू वुमन दैट दे वर गोइंग टू गेट सम वाटर दे वर गोइंग टू गेट सम वाटर समझने वाली बात क्या है लेंचो ने एक वुमेन कोई महिला थी उसी के पास उससे कहा कि हमको कुछ पानी मिलने वाला है हमको कुछ पानी मिलने जा रहा है सो यू ऑट यू टू अंडरस्टैंड ही वॉज लुकिंग इन द नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन ही वॉज लुकिंग एट द स्काई द पर्सन न्यू हिज फील्स वेरी क्लोजली ही डिड नथिंग इन दैट टाइम ऑफ मॉर्निंग ही वॉज लुकिंग एट द स्काई इन नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन देन ही सेड टू अ वुमेन He told a woman that they were going to get some water. तब उसने एक महिला से कहा कि हमें कुछ पानी मिलने वाला है तो दिस वॉज द स्टार्टिंग ऑफ द लेसन आई टोल्ड यू इंट्रोडक्शन एंड द फर्स्ट पैराग्राफ इन द नेक्स्ट वीडियो इन माई नेक्स्ट वीडियो आई विल टेल यू नेक्स्ट 1, 2, 3 पैराग्राफ वट एवर सो यू बी ट्यून्ड विथ मी लाइक सब्सक्राइब माई चैनल शेयर माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस बेल आइकन दिस इज माई रिक्वेस्ट Because I will clear everything. I again repeat some meanings. Entire means complete. Dotted with means spread out. Harvest means collection. Downpour means heavy rain. So you be tuned with me. In next video, I will tell you about the next paragraph. Thank you very much.